हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय चैनल। जैसा कि आप देख रहे हो, मैं जायफल यानी नटमेग को पानी में डिप करा, उसके बाद इसको ऐसे 15 से 20 बार रब करूँगी। बहुत लिटिल अमाउंट चाहिए हमें ये। और उसके बाद हम इसे मिल्क में ऐड करेंगे। अगर आप ब्रेस्ट फीड करवाते हो तो आप वो मिल्क भी यूज़ कर सकते हो। और ये बेबी को बहुत ही फ़ायदेमंद देता है। विंटर में इसको सेफ़ रखता है बेबी को कोल्ड और कफ से। अगर आपका बेबी ठीक भी है तो भी आप पूरे विंटर ये दीजिए। ये बहुत ही हेल्दी चीज़ है। प्लस इसमें एंटी बैक्टीरियल है और इंडाइजेशन को भी इम्प्रूव करता है। तो आप आंखें बंद करके अपने बेबी को ये दे सकते हैं। बस इसकी क्वांटिटी बहुत ज़्यादा नहीं होनी चाहिए।